Yes, continuing with the previous lecture, that is magnetic field due to a circular coil carrying current. So here in this case the direction of magnetic field is, because in this case I have taken current anticlockwise. So this gives the direction of current and thumb gives the direction of magnetic field. So in this case the magnetic field will be outward, that is dot. Okay, magnetic field will be outward, that is given by dot. The students who are having physical notes, जो मेरे notes हैं उसमें मैंने direction जो है वो current की direction clockwise ली है. If direction of current is clockwise, then field will be inward, perpendicular to the plane of paper, inward, ऐसे आएगी. ठीक है, direction curl of figure is this, clockwise. Direction of field is inward perpendicular to the plane of paper. So, how is the magnetic field lies due to a circular coil? Suppose this is a circular coil carrying current like this. Okay, so this is carrying current in the anticlockwise direction. So, at the center, field will be like this. It will be outward, upward. ठीक है, एंड देन द फील्ड लाइन इज विल बी लाइक दिस. ऐसे ही हियर like this, on this side also similar. Okay, then is the next article, which is magnetic field on the axis of a circular coil carrying current. Magnetic field on the axis of a circular coil carrying current. So let us consider a circular coil. So this is a circular coil of radius A. It is carrying a current I like this. Okay. We have to find the magnetic field at a distance x at point P. So for calculating the magnetic field due to this, consider two elements xy and two small elements xy and x dash y dash, which are diametrically opposite edges of the ring. So join, suppose this is C point and this is point D. This is PC and this is PD. So what is PC is equal to PD. This will be A square plus X square under root. A square plus X square under root. Now according to Baird-Savart law ke mutabik, what is the magnetic field at point P due to this current carrying element xy? The field due to this is, suppose field due to this is dB. So what is dB is equal to mu 0 upon 4 pi idl sin theta, here theta is 90 degree, upon this is r, ठीक है, upon r square, that is mu 0 upon 4 pi idl upon r square. Here theta is angle between dl and r. Dl is arc like this. Yes, I am showing my hand. Dl is arc like this, and this is op. So I am showing you like this. This is the arc of the circle, small r, and this is line pc. So what is angle between dl and pc? This is always
डी एंड पी सी एंगल इज 90 डिग्री, तो दिस इज इक्वल टू, तो ये आ गया फील्ड, बट इज द डायरेक्शन ऑफ दिस फील्ड, तो डी बी इज परपेंडिकुलर टू बोथ डी एल एंड आर, तो अगर आर के परपेंडिकुलर हम लाइन ड्रा करेंगे तो इट विल बी लाइक दिस, तो दिस इज डी बी अलॉन्ग पी एल, दिस इज डी बी, इस डायरेक्शन विल बी लॉन्ग पी एल. सिमिलरली द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू दिस करंट कैरिंग एलिमेंट एक्स डैश वाई डैश एट पॉइंट पी, सपोज दिस इज डी बी डैश इज इक्वल टू बी जीरो अपॉन फोर पाई, ये भी सेम आएगी आइडियल अपॉन आर स्क्वायर, ओनली इज बट विल बी इट्स डायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन क्या होगी, इसकी डायरेक्शन होगी अलॉन्ग, दिस इज द डायरेक्शन, दिस इज अलॉन्ग पी एल डैश एंड दिस फील्ड इज डी बी डैश, दिस फील्ड इज डी बी डैश, ठीक है, तो दिस इज, तो जो पी एल है दिस इज परपेंडिकुलर टू सी पी एंड पी एल डैश इज परपेंडिकुलर टू पी डी डैश, बिकॉज मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू बोथ दिस एलिमेंट एंड आर. नाउ इफ दिस एंगल इज थीटा देन दिस इज ऑल्सो थीटा एंड दिस इज थीटा, दिस इज ऑल्सो थीटा, तो दिस डीबी हैज टू कंपोनेंट्स, वन इज डीबी कॉस थीटा, अगर अदर इज ऑन दिस डायरेक्शन डीबी साइन थीटा, सिमिलरली दिस डीबी डैश हैज टू कंपोनेंट्स डीबी डैश कॉस थीटा एंड डीबी डैश साइन थीटा अलॉन्ग दिस, नाउ यू सी द मैग्नीट्यूड ऑफ डीबी एंड डीबी डैश, डीबी और डीबी डैश का दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है एंड दे आर इन द अपोजिट डायरेक्शन, तो दिस डीबी कॉस थीटा एंड डीबी डैश कॉस थीटा दे कैंसल आउट ईच अदर एंड डीबी साइन थीटा एंड डीबी डैश साइन थीटा दे एड अप, तो डीबी एंड डीबी आर इक्वल दैट इज साइन थीटा कंपोनेंट्स क्या हो जाएंगे एड हो जाएंगे, दिस मीन्स फील्ड ऑन द एक्सिस ऑफ ए सर्कुलर कॉयल इज ड्यू टू साइन थीटा कंपोनेंट्स, तो व्हाट इज द टोटल फील्ड बी, दिस इज इंटेग्रेशन ऑफ डी बी साइन थीटा विच इज इक्वल टू इंटेग्रेशन म्यू जीरो अपॉन फोर पाई आईडीएल अपॉन आर स्क्वायर, आईडीएल अपॉन आर स्क्वायर इन टू साइन थीटा, दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो अपॉन फोर पाई आई साइन थीटा अपॉन आर स्क्वायर इंटेग्रेशन डीएल, बट इज डीएल, डीएल इज ए स्मॉल एलिमेंट, दिस इज इसको इंटेग्रेट करोगे सर्कल का सर्कमफ्रेंस आ जाएगा, तो दिस इज म्यू जीरो अपॉन फोर पाई आई साइन थीटा अपॉन आई स्क्वायर इन टू टू पाई आर, तो दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो अपॉन फोर पाई आई अपॉन आर स्क्वायर 2 पाई आर इंटू साइन थीटा, बट इज साइन थीटा फ्रॉम दिस ट्रायंगल साइन थीटा इज परपेंडिकुलर दैट इज ए अपॉन हाइपोटेन्यूज आर, वैल्यू ऑफ साइन थीटा इज ए अपॉन आर, तो हियर इट इज ए नॉट टू पाई आर, टू पाई ए बिकॉज सर्कल का रेडियस हमने ए लिया था, इट इज टू पाई ए, तो दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो अपॉन फोर पाई I into 2 pi a square upon r cube, ठीक है, यहां पे था इंटेग्रेशन dl, दिस इज सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल, द सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल इज 2 pi a, आई हैव रॉन्गली रिटन एज r, इट इज 2 pi a,
तो I इंटू टू पाई ए स्केयर अपॉन आर क्यूब, पुट वैल्यू ऑफ R, R इज ए स्केयर प्लस एक्स स्केयर अंडर द रूट. तो दिस इज म्यू जीरो अपॉन फोर पाई टू पाई आई ए स्केयर आर क्यूब. तो दिस इज एक्स स्केयर प्लस ए स्केयर क्यूब रेज टू द पावर थ्री बाई टू. तो दिस इज फार्मूला फॉर मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ए सर्कुलर कॉइल कैरिंग करंट एट अ डिस्टेंस x from the on the x axis of the circular coil at a distance x from the center of the circular coil. ठीक है, if the coil has n turns, अगर coil में n turns है then B is mu zero upon 4 pi 2 pi I n a square upon एक्स स्क्र प्लस ए स्क्र रेज टू दावर थ्री बाई टू. एट द सेंटर ऑफ सर्कुलर क्वाइल, सर्कुलर क्वाइल के सेंटर पे क्या होगा, एक्स किसके बराबर हो जाएगा जीरो. इसमें अगर एक्स को जीरो पुट करोगे तो बट इज बी, बी इज म्यू जीरो पॉइंट फोर पाई टू पाई एन ए स्क्र आई टू पाई एन आई ए स्क्र अपॉन एक्स जीरो हो गया ए स्क्र की पावर थ्री बाई टू. ए स्क्र की पावर थ्री बाई टू इज ए क्यूब, एक्स इज जीरो ए स्क्र इस पर थ्री बाई टू, टू टू कैंसिल हो जाएगा ए क्यूब, ये ए क्यूब और ए स्क्र भी कैंसिल हो जाएगा. दिस गिव्स म्यू जीरो अपॉन फोर पाई टू पाई एन आई अपॉन ए और इट बी कैंसल टू पाई ऑल्सो. तो दिस इज म्यू जीरो एन आई अपॉन टू ए. तो वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ ए सर्कुलर कॉइल ड्यू टू वन टर्न मास म्यू जीरो आई अपॉन टू आर. इफ एन टर्न देन इथे एन आ जाएगा. ठीक है, उसके बाद है वेन वेन पॉइंट पी लाइज फार अवे फ्रॉम द सेंटर सेंटर ऑफ कॉइल, दैट इज एक्स इज मच ग्रेटर देन ए. इफ एक्स इज मच ग्रेटर देन ए देन फ्रॉम द डिनोमिनेटर वी कैन डिलीट ए स्क्वायर. सो दिस बिकम्स बी इज इक्वल टू म्यू जीरो, बी इज इक्वल टू म्यू जीरो पॉइंट फोर पाई टू पाई एन आई ए स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर अपॉन एक्स क्यूब. ठीक है, वी विल एलिमिनेट ए फ्रॉम हियर बिकॉज ए इज मच स्मेलर देन एक्स अपॉन एक्स क्यूब. दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो पॉइंट फोर पाई, दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो पॉइंट फोर पाई म्यू जीरो पॉइंट फोर पाई टू एम अपॉन एक्स क्यूब. Now what is this M? M is called magnetic dipole moment of a circular coil carrying current. M is called magnetic dipole moment of a circular coil carrying current. This is equal to NIA, where N is the number of turns in the coil, I is the current flowing through the coil, A is the area of the coil. So if I put it, this will be NI, but it's A, area of the coil, pi A square. So dekho ithe, theek hai, N पाई एन आई पाई ए स्क्वेयर, दिस इज इक्वल टू एम. दिस इज कॉल्ड मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट ऑफ द करंट लूप, मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट ऑफ द करंट लूप. इट्स फार्मूला इज एन आई ए, एन इज द नंबर ऑफ टर्न्स इन द कॉइल, आई इज द करंट थ्रू द कॉइल, ए इज द एरिया ऑफ क्रोसेक्शन ऑफ द कॉइल. ठीक है, देन इसके लिए another point which can be asked in the question. At a distance
x is equal to a, that is at a distance on the axial line equal to the radius of the coil. Okay, distance is x is equal to a, then what is b? N I a square divided by x is equal to a square plus a square raised to the power 3 by 2. So this is mu 0 upon 4 pi 2 pi n I a square. नीचे आएगा 2a square raised to the power 2a square raised to the power 3 by 2. This is equal to mu 0 upon 4 pi 2 pi n I a square. नीचे आएगा 2 की पावर 3 by 2 इंटू ए क्यूब. तो 2 पाई से कैंसिल करके आ गया 2. दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर कैंसिल विद दिस क्यूब ए म्यू जीरो एन आई डिवाइडेड बाई दिस 2 मल्टीप्लाइड बाई 2 दी पावर 3 बाई 2 2 रेज पावर 5 बाई 2 ए. दिस इज द फार्मूला फॉर magnetic field on the axis of a coil at a distance equal to radius of the coil. Now what is the graph? Its graph is like this. Okay, on this axis is B and on this axis is X. तो दिस इज द ग्राफ बिटवीन दिस डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ द कॉइल एंड मैग्नेटिक फील्ड बी. And the next is Ampere's circuital law. What is Ampere's circuital law? It states that line integral of magnetic field around any closed path, that is line integral of magnetic field B dot dl along any closed path is equal to mu zero times total current threading the closed path. That is total current path passing through that closed path. Okay, this is like Gauss's law in electrostatics. Line integral of magnetic field over a closed path is equal to mu zero, that is absolute permittivity times the total current threading the closed path. And this is the mathematical form. इसको prove करने के लिए तो consider a long straight conductor carrying current. एक लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर लो कैरिंग करंट, उसके कारण मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी? मैग्नेटिक फील्ड भी लाइक दिस. ठीक है, दिस इज ए लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर कैरिंग करंट, कैरिंग ए करंट आई, दिस इज स्ट्रेट कंडक्टर कैरिंग करंट आई. तो इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी? थंब गिव्स द डायरेक्शन ऑफ करंट एंड कर्ल ऑफ फिंगर गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. मैग्नेटिक फील्ड भी लाइक दिस. ठीक है, सपोज ए इज द रेडियस ऑफ दिस सर्कुलर पाथ. तो कंसिडर ए स्मॉल एलिमेंट dl, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड dl. ठीक है, कंसिडर ए स्मॉल एलिमेंट dl ऑन दिस, दिस इज मैग्नेटिक पाथ. इस मैग्नेटिक पाथ के ऊपर एक स्मॉल एलिमेंट dl कंसिडर करो. तो व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड हियर? तो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी? हमने क्या है? ऐसे है तो सर्कल के क्या सर्कल में क्या होगी? टेंजेंट टू द सर्कल. दिस इज मैग्नेटिक फील्ड एट दिस पॉइंट, टेंजेंट टू द सर्कल. तो बट इज मैग्नेटिक फील्ड एट ए डिस्टेंस, मैग्नेटिक फील्ड एट ए डिस्टेंस ए फ्रॉम द सेंटर ऑफ द सर्कल. दिस इज गिवन बाय मी, बी इज इक्वल टू म्यू जीरो अपॉन फोर पाई टू आई अपॉन
ये हमने कैलकुलेट किया फार्मूला, ठीक है, दिस इज म्यू जीरो अपॉन 4 पाई 2 आई अपॉन ए, तो डायरेक्शन ऑफ बी यहां पे क्या होगी, एट 90 डिग्री, डायरेक्शन ऑफ फील्ड इज एट 90 डिग्री, दिस इज म्यू जीरो अपॉन 4 पाई 2 आई अपॉन ए, नौ बट इस बी डॉट डी एल, यहां पे बी डॉट डी एल किसके बराबर है, बी डी एल कॉस 0 डिग्री, दैट इज बी डी एल, बट इज इंटेग्रेशन ऑफ बी डी एल ओवर द क्लोज पाथ, इंटेग्रेशन ऑफ बी डी एल ओवर द क्लोज पाथ इज इंटेग्रेशन बी डी एल कॉस 0 डिग्री, बिकॉज एंगल बिटवीन डी एल, डी एल की भी यही डायरेक्शन है और बी की भी सेम डायरेक्शन है, एंगल बिटवीन देम मीन्स 0 डिग्री, तो दिस इज इंटेग्रेशन ओवर द क्लोज पाथ बी डी एल, बी जो है ओवर द एंटायर पाथ इज सेम, दिस इज बी इंटेग्रेशन डी एल, दैट इज बी इंटू डी एल, बट इज डी एल लेंथ ऑफ दिस पाथ टोटल, लेंथ ऑफ दिस टोटल पाथ इज 2 पाई ए, दिस इज इक्वल टू बी, द वैल्यू ऑफ बी इज म्यू जीरो अपॉन फोर पाई 2 आई अपॉन ए इंटू टू पाई ए, दिस इज इक्वल टू, देखो 2 इंटू 2 4, पाई से पाई कैंसिल हो गया, ए से ए कैंसिल हो गया, दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो आई, विच प्रूव्स एम्पियर्स सर्क्यूटल लॉ, दिस फार्मूला वी विल प्रूव इन द नेक्स्ट लेक्चर, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड एट अ डिस्टेंस ए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ए फ्रॉम ए इनफाइनाइटली लॉन्ग करंट कैरिंग कंडक्टर, इट्स फार्मूला इज बी इज इक्वल टू म्यू जीरो अपॉन 4 पाई 2 आई अपॉन ए, तो दिस वी विल प्रूव इन द नेक्स्ट आर्टिकल.